नमस्कार। फिटनेस योगा में आज आपका फिर से स्वागत है। रोजाना की भांति हम आज एक और नए टॉपिक के साथ आपसे रूबरू हो रहे हैं ताकि आपका स्वास्थ्य ठीक रहे। और आज हम एक विशेष विषय पर बात कर रहे हैं। जी हाँ, विशेष, इस बात पे मैं जोर देना चाहूँगा, विशेष क्यों है कि संसार में जितनी भी बीमारियां हैं, जितनी भी व्याधियां हैं, हमारे शरीर में 3 दोष माने गए हैं। वात, पित्त, कफ। इनका असंतुलन होने से सारी बीमारियां आती है। किसी बीमारी का कोई भी नाम दे दें, ये बात अलग है। इन तीनों का सम रहना, सही रहना बहुत ज़रूरी है अगर हम स्वस्थ रहना चाहते हैं तो। जी हाँ, मैं बात कर रहा था त्रिदोष। 3 दोष होते हैं। 3 दोष से सभी बीमारियां होती हैं। इन दोषों को दूर करने के लिए सबसे पहले हमारी दिनचर्या ठीक होनी चाहिए। समय पे उठना, समय पर सोना, समय पर भोजन करना, ये बहुत ज़रूरी है। सूर्य उदय से पहले उठना, सूर्य अस्त से पूर्व भोजन करना ताकि हमारा भोजन पच जाए, और रात को सही समय पर सोएंगे तभी हम सुबह उठ पाएंगे। सूर्यास्त के बाद में भोजन खाना विष के समान है। मजबूरी बस किन्हीं लोगों को खाना पड़ता तो वो जल्दी प्रयास करें, जितना जल्दी हो सके खाएं, उनकी मजबूरी है। और जिनके पास समय वो समय पर खाएं। और जो व्यक्ति सुबह सूर्य अस्त के बाद उठता है, उसके पेट रोग होना लाजमी है। अवश्य ही पेट रोग होगा, क्योंकि उसकी जो आंतों की गति है उसमें विकृति आ जाती है। कब्ज आएगी, पेट साफ नहीं होगा, धीरे धीरे व्याधियां बढ़ेंगी। और एक समय ऐसा आता है कि तो हार्ट रोग भी हो जाता है, कोलेस्ट्रॉल बढ़ जाता है। तो मैं आज आपको इन तीनों दोषों से मुक्त करने के लिए, अपने घर से इन बीमारियों को विदा करने के लिए, पहली बात तो आए नहीं, हम ठीक रखें, दिनचर्या ठीक रखें। अगर रोग आ चुका है कोई भी, तो उन तीनों को अपने घर से भगाने के लिए, दूर करने के लिए, तो आज मैं आपको एक ऐसा नुस्खा बताने जा रहा हूँ जिससे आसानी से आप अपने घर से रोग को भगा सकते हैं। प्रकृति ने हमें बहुत ऐसी चीज़ें दी हैं, हमारे घर के अंदर ऐसी चीज़ें हैं। तो मेथी, धनिया, सौंफ, अजवाइन और जीरा, ये 5 जो चीज़ें हैं, इनको 1-1 चम्मच आप रात को एक मिट्टी के कुल्हड़ में भिगो दें। 1 गिलास पानी में, गुनगुना पानी हो उसमें भिगो दें। सुबह उठ करके अगर सिलबट्टा है तो उस पर पीस करके, नहीं तो जैसा भी आपके पास साधन है उससे पीस करके पानी मिला करके उसको पी जाएं। कुछ दिन इसको लगातार लेंगे तो आप देखेंगे चमत्कार हो जाएगा। दुनिया की कोई भी बीमारी है जो इस दुनिया में आई नहीं है, वो भी ठीक हो जाएगी। तो इस प्रकार हम अपने घर से किसी भी रोग को विदा कर सकते हैं। वात, पित्त, कफ। वात रोगी से पूछ के देखो, उसका वात, जोड़ों का दर्द कितना बुरा हाल होता है। पित्त के रोगी को गर्मी बहुत लगती है, नाक से खून भी आ जाता है, दांतों से खून आ जाता है, कहीं से भी खून आ जाता है।
कफ के रोगी को बलगम बनता है। इसलिए तीनों चीज़ बैलेंस रहनी चाहिए, ना कम ना ज़्यादा। इन 5 चीज़ों को पंचामृत भी कहते हैं। अमृत है, अमृत वो है जो हमें हमारे शरीर को आरोग्य दे, वही अमृत है। और आप इसको आजमा के देखें, निश्चित रूप से आपको लाभ मिलेगा। और जब लाभ मिले तो आप हमें कमेंट में अवश्य लिखें, हमें बताएं, ताकि हमें फीडबैक मिल सके। तो इसका प्रयोग करिए और अपने स्वास्थ्य को ठीक रखिए। आज के लिए इतना ही। मैं अपनी वाणी को विराम देता हूँ। योगाचार्य श्याम सुंदर शर्मा। जय हिंद, जय भारत।